हेलो गाइस, देख सकते हैं आज मैं सुबह सुबह इधर आया तो एक झुटकुली पक्षी इधर फंसा हुआ था, तो इसको आज मैं छुड़ाने वाला हूँ। तो देख सकते हैं इधर बहुत ही ज़्यादा चिल्ला रहा था, उसका मम्मी पापा बहुत चिल्ला चिल्ला के बुला रहा था, तो मैं इसे जल्दी से जल्दी छोड़ देता हूँ। तो इसको जल्दी से जल्दी छोड़ देते हैं और आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं, आप लोग कमेंट करके बताएं ये कौन सा पक्षी है। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।